नमस्कार दोस्तों, अटल होज यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज आपके लिए फिर से एक हाई स्पीड मशीन सैनिटरी क्रिम्पिंग की लेकर आए हैं जो बन के तैयार हो चुकी है। ये हाई स्पीड मॉडल हमने बनाया है ये क्रिम्पिंग के लिए। इसमें अभी आप क्रिम्पिंग देखेंगे कैसे होती है। ये हाई स्पीड क्रिम्पिंग है। जब मशीन पे फाइनल हो जाएगी तो भी आपको उसका एक वीडियो शेयर करेंगे जिसमें आपको पूरा दिखाया जाएगा इसका कि किस तरीके से वर्क करता है। ये देखिए आप इसमें पहले रॉ दिखा दे एक बार। ये देखिए अभी ऐसा है। अभी आपको फाइनल के बाद एक बार दिखा देते हैं इसका रिजल्ट। ये अभी अनफिटेड है। जब इसका पैनल कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको दिखेगी बहुत फास्ट वर्किंग करती है ये। 1 मिनट में लगभग इसके स्ट्रोक 20 से 30 स्ट्रोक हैं इसके, तो बहुत फास्ट काम करती है ये। अभी मैनुअली चला रहे हैं हम लोग इसको, तो थोड़ा सा स्लो उसमें डाइवर्सिफिकेशन रहती है थोड़ी सी चलाने पर। कम ज़्यादा चलती है ये। अभी प्रॉपर पैनल पे फिटिंग हो जाएगी, सेंसर लग जाएंगे, फिर इसकी आपको एक बार नई वीडियो दिखा देंगे एक बार। ये 14 के साइज का है आपका वीडियो, ये वाला जो आपको भेज रहा हूँ। लाल दबाओ, दबा